तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं UK07 राइडर के बारे में। तो उन्होंने अपने फैन से कहा था कि इस पोस्ट पर 1 मिलियन कमेंट कर दो तो वो लैम्बोर्गिनी उरुस लेके आएंगे। तो 19 घंटों के अंदर ही 1 मिलियन कमेंट हो गए। तो उनका रिएक्शन क्या था मैं दिखाता हूँ आपको। भाई साहब, मैंने अभी अपना इंस्टाग्राम की कल वाली पोस्ट के कमेंट चेक कर रहा था। 1 मिलियन कमेंट कर दिया ब्रो सेना ने। रिकॉर्ड सेट कर दिया भाई, रिकॉर्ड। मेरे अब तक के हाईएस्ट कमेंट 1,10,000 थे गाइस, बट वी मेड अ न्यू रिकॉर्ड यार। सोचो तुम, प्रो सेना ओपी इन कमेंट्स भाई। मुझे पता है मेरी जनता कुछ भी कर सकती है भाई, कुछ भी कर सकते हो तुम लोग।